हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप एक लाइट को 4 स्विच से कंट्रोल कर सकते हो। तो चलिए पहले हम एक डायग्राम को बनाते हैं। तो इसमें लाइट तो देख सकते हो, लाइट है। उसके बाद जो स्विच होता है, स्विच रहेगा आपको 2 वे स्विच। 4 स्विच रहेगा पर वो स्विच होगा 2 वे स्विच। अब जब खरीदने जाओगे तो शॉप के ओनर से कहना कि 2 वे स्विच देना। जिसमें देख सकते हो जिस स्विच के आपको उल्टा में देखोगे तो उसमें मिलेगा आपको 3 टर्मिनल रहेगा। तो इस तरह से हम डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। चलिए देखते रहो। आपको आपका आसानी हो इसलिए हमने थोड़ा नीचे लिख दिया कि ये 2 वे स्विच है। अब चलिए हम लोग कनेक्शन को जोड़ लेते हैं। तो ये वाला जाएगा एक स्विच के मिडिल में। ये वाला इसमें जो ये वाला होगा वो होगा न्यूट्रल। ये वाला होगा फेज। अब इसी तरह से आप जिस तरह से मैं डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ, अब इसी तरह से कनेक्शन करते रहना। अच्छी तरह से देख लो। अब हमारा सर्किट पूरा कंप्लीट हो गया है। अब इस आप आपकी सर्किट कंप्लीट हो तो आप इसमें लाइन दोगे तो आपका लाइट ऑन होने लगेगा। आप किसी भी स्विच को ऑन करो या ऑफ करो, आपकी लाइट जलता रहेगा।